मसीह यस्सु के ज़िंदा जलाली बाबरकत फ़तेहमंद नाम में आप सबों को सलाम। मेरा नाम पास्टर शकील सैमुअल और मैं लिविंग ब्रांच चर्च के प्लेटफॉर्म से नवांकोट में खिदमत करता हूँ। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि खुदा के खादम जो पास्टर खालिद अमनास साहब को खुदा दुनिया के तूल अर्ज़ में इस्तेमाल कर रहा है, तो आपके लिए गुड न्यूज़ है कि आपके इलाका ज़िला शेखुपुरा मानावाला में खुदा के बंदा खादम कलाम की खिदमत करने के लिए आ रहे हैं। तो मैं आपको दावत देना चाहता हूँ कि न्यालावाड़ा रोड मानावाड़ा शेखपुरा में शाम 5 बजे बरोज़ जुमा 8 मई 2026 को प्रोग्राम होने का है। तो मैं आपसे कहना चाहूँगा वक्त पर आएँ और अपने हिस्से की बरकत, अपने हिस्से का मौज़ा ज़रूर खुदा के फजल से हासिल करें।